नमस्कार, चलते चलते चैनल में आपका स्वागत है। आज एक और स्वास्थ्यवर्धक जानकारी के साथ आपके सामने हैं। आज हम चर्चा करेंगे खांसी के घरेलू नुस्खे के बारे में। खांसी चाहे स्कूली बच्चा हो या फिर बुजुर्ग हो या जवान हो, जैसे ही मौसम बदलता है खांसी की शिकायत बढ़ती जाती है। खांसी का एक साधारण सा इलाज हम अपने घर में कर सकते हैं। ये जो आप सामने पेड़ देख रहे हैं, ये अमरूद का पेड़ है। अमरूद से हम ये औषधि तैयार कर सकते हैं। वो कैसे करनी है, साधारण सी विधि है, मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले हम थोड़ी बात कर लेते हैं परहेज के बारे में। जितना दवा काम करती है उतना ही परहेज भी काम करता है। जितना दवा काम करती है उतना परहेज भी काम करता है। मेरे जिन भाइयों को या बहनों को खांसी है, उन्हें सबसे पहले एक चीज का ध्यान रखना है, ठंडा पानी बिल्कुल ना पिएं। जब भी पिएं गुनगुना पानी पिएं। इसके साथ साथ चिकनाई युक्त भोजन का सेवन ना करें। ठंडी वस्तु जैसे लस्सी, छाछ, दही या ठंडा दूध, इनका सेवन ना करें। इसके लिए आपको गुनगुना दूध लेना है, गुनगुना पानी पीना है और तरल आहार 2 दिन तक तरल आहार का आपने सेवन करना है। और जो मैं औषधि आपको बता रहा हूँ, इस औषधि का आपने सेवन करना है। आपकी खांसी 2 से 3 दिन में छूमंतर हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। डॉक्टर के पास जाते हैं तो खांसी ठीक करने के लिए 3 से 4 दिन का टाइम लग जाता है और हजारों रुपए की दवाई लग जाती है। इसमें आप जो मैंने परहेज बताए, इन परहेज को आप अपने नियम में अपनाएं और ये औषधि का सेवन करें। चलिए प्रयोगशाला की तरफ, रसोई घर की तरफ चलते हैं। वहाँ पे ये औषधि कैसे तैयार करनी है मैं आपको बताता हूँ। ये जो औषधि तैयार करनी है आप अपनी रसोई में कर सकते हैं। अभी हम रसोई घर में पहुंच चुके हैं। उसके लिए आपको एक जो है इस तरह से अंगार तैयार करने हैं आपने। ये उपले हमने लिए थे। इन उपलों को जो है रसोई घर में तो तैयार होते ही हैं खाना बनाने में। तो जब खाना बन जाए तो उसके बाद इस तरह से आपका अंगार बच जाएंगे। जब ये अंगार, ये अग्नि शांत हो जाएगी और केवल अग्नि जलनी बंद हो जाएगी और केवल भूबल बच जाएगी, राख बच जाएगी, गरम राख, अग्नि वाली गरम राख बच जाएगी। उस राख में आपने जो ये एक अमरूद है, हमने लिया है एक अमरूद, ये अमरूद को आपने उसमें दबाना है। अब पहले, लेकिन इसको दबाने से पहले एक छोटा सा प्रयोग और करना है आपने। इसमें आपने जो है एक छोटा सा छेद करके काला नमक और अजवाइन, ये काला नमक हमने पीस के रखा हुआ है और एक अजवाइन हम ले लेते हैं। ये जरा सी हमने अजवाइन भी ले ली है। अब इसको जो है आपने थोड़ा सा एक छेद कर लेना है अमरूद के अंदर। इस तरह से एक छेद कर लेना है और उसमें थोड़ी सी अजवाइन, लगभग इतनी सी आपने अजवाइन लेनी है और इसमें भर देना है। ऊपर से
ये अजवाइन तो हमने इसमें डाल दी है। ऊपर से काला नमक हमने डाल दिया। काला नमक और अजवाइन हमने डाल दिया है। अब इसको वापस हमने बंद कर देना है। बंद। अजवाइन, थोड़ा सा अजवाइन और काला नमक हमने लिया है और उसके बाद अब इसमें वो हमने डाल के, यहाँ पे डाल के, ये डाल के इसको ऐसे बंद कर देना है। अब अग्नि शांत तो हो गई है और केवल ये गर्म राख बची हुई है। चिमटे की सहायता से हम थोड़ा जांच लेंगे इसको। अभी थोड़ी सी अग्नि ज़्यादा है, तो जब थोड़ी सी और शांत हो जाएगी तो उसके बाद आपने इसमें दबाना है। अभी ले, अब अग्नि शांत हो चुकी है। आप देख सकते हैं अग्नि तो शांत हो गई है, ये गर्म राख बची हुई है। अब आपने जो है ये इसके बीच में रख दें, आप इसको इसके बीच में रख दें और ऊपर से ये गरम अंगार रख दें। ये एक तरह से भूबल है, गरम राख है। अब ये अग्नि नहीं है, आग नहीं जल रही है, लेकिन गरम जो उपले हैं इनकी आंच से ये अमरूद जो है औषधि रूप में तैयार हो जाएगा। इसके बाद 10 से 15 मिनट तक इसको ऐसे ही रखा रहने दें। 15 मिनट तक इसको ऐसे ही रखा रहने दें और उसके बाद इसका सेवन करें। ये प्रयोग मात्र आपने 3 दिन करना है। 3 दिन में आपकी कैसी भी पुरानी खांसी हो, कितनी भी पुरानी खांसी हो, वो खांसी ठीक हो जाएगी आपकी। चाहे काली खांसी हो, सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, कैसी भी खांसी हो, वो आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। ये साधारण सा घरेलू नुस्खा आपने अपने जीवन में अपनाना है और खांसी से सदा सदा के लिए मुक्ति पा लाना। ये तो छोटी सी महत्वपूर्ण जानकारी, घरेलू नुस्खे की जानकारी हमने आपके साथ शेयर की। आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मित्रों के साथ शेयर करें, ताकि वो भी इस छोटी से घरेलू नुस्खे से खांसी का इलाज कर सकें। ये बहुत सस्ता और सरल है, इसको लाइक करें और इसी तरह के और भी छोटी छोटी घरेलू नुस्खों की जानकारी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।